जरत काबुल अहबार से मरवी है कि रब कायनात ने जब हजरत आदम सलाम का पै बशरी तखलीक फरमाया और जमीन पर सिलसिला बशरीत का आगाज किया तो वो नूर जो कभी हिजाबात अजमत में था वो नूर जो कभी आलम अरवाह में था फिर आलम बशरीत में मुंतकिल करने के लिए पुश्त आदम में रखा जब हजरत आदम की पुश्त में नूर मुस्तफ़ा आया तो वो आपकी पेशानी से चमका करता था फिर आपकी नस्ल में मुंतकिल किया जब हजरत हवा रजी अल्लाह ततन मुबारक में वो नूर मुंतकिल हुआ तो फिर हजरत शीसम पैदा हुए वो नूर हजरत हुआ सिलजरत होवा के बतन मुबारक से दो दो बच्चे जुड़वा पैदा होते थे मगर जब हजूराम के नूर पाक को मुंतकिल करने का वक्त आया और हजरत शीशलाम का इंतब किया तो तनहा एक बेटे की विलादत की ताकि उनका जद भी यकता पैदा हो उस वक्त जुड़वा नहीं पैदा हुए हजरत आदम सलाम ने सलाम की पेशानी में नूर चमकते देखा वसीयत फरमाई बेटे शीश। अरे सलाम। वो नूर जो अल्लाह पाक ने अमानतन मेरी पुश्त में रखा था अब वो तुम्हारी मुबारक पुश्त में अमीन पुश्त में मुंतकिल हो चुका है इस नूर की शान ये है कि यह सिर्फ मुबारक पुश्तों में रहेगा और मुबारक रहमों में मुंतकिल होगा नसीहत यह है कि इसके लिए पाकिजा रहम का इंतजाम करना चूंकि इस नूर का मस्कन कम पाकिजा पुश्त और पाकिजा रहमो बतन के सिवा और कोई हो नहीं सकता फिर वो नूर अकदस वो नूर हक नस्लन बाद नस्लिन जमानन बाद जमानन पाक पुश्तों से पाक रहमो में मुंतकिल होता चला आया हती की हजरत अब्दुल मुतलिब की पेशानी में चमका फिर हजरत अब्दुल्ला की पेशानी में चमका जब उनकी पेशानी में चमकता था तो वो दीदवर खवातीन जिन्होंने सहाय अम्बैया में तो रात में इंजील में पुरानी किताबों में उस नूर के चमकने की निशानियां पढ़ रखी थी वो हजरत अब्दुल्ला की पेशानी में चमकते हुए नूर को देख कर आपसे निकाह की ख्वाहिश करती पुरानी किताबों की बहुत बड़ी एक आलिमा ने जाहिदा आबिदा ने जिसका नाम भी फातिमा बताया जाता है, हजरत अब्दुल्ला को देखा वो हजरत अब्दुल मुत्तलिब के साथ जा रहे थे पेशानी में नूर मुस्तफ़ा चमकता देखा वो किताबों में अलामतें पढ़ चुकी थी हजरत ने बता दिया था एक सितारे की निशानदेही कर दी थी कि जब वो सितारा इस मुकाम पर आएगा उस नूर के जाहिर होने का वक्त आ जाएगा पुरानी किताबों के आलिम उस सितारे की गर्दिश को देख कर नूर मुस्तफ़ा के जहूर का जमाना करीब आता जान रहे थे जब पेशानी में नूर देखा उस खातून ने अर्ज किया मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ हजरत अब्दुल्ला ने फरमाया अच्छा मैं वापस आ लू मशवरा करके इस दौरान खुश नसीब हजरत आमना का जिनका इंतखा हो चुका था उनकी शादी हो गई नूर मुस्तफ़ा बतने हजरत आमना में मुंतकिल हो गया कुछ अरसे के बाद पलट कर हजरत अब्दुल्ला आए और पूछा अगर आप निकाह करना चाहें तो मैंने इजाजत ले ली है उस खातून ने भर के देखा। मैं अब्दुल्ला, अब मुझे की खाश नहीं रही। पहले तो मुझे की करती थी। उसने अब्दुल्ला चाहत आपकी न थी उस नूर मुस्तफा की थी वो आमिना ले गई है सबसे पहले नई वीडियोस को हासिल करने के लिए शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें